फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानेंगे जो सीलिंग फैन होता है उसके अंदर जो वाइंडिंग होती है स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग, अगर उसके अंदर ओपन सर्किट या शॉर्ट सर्किट या अर्थ फॉल होता है तो उसको हम कैसे टेस्टिंग बोर्ड की हेल्प से चेक करते हैं, ये वीडियो के थ्रू मैं आपको बताने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स, अगर ये आपको पता है तो ये आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको नहीं पता तो ये वीडियो को अंत तक देखना मत भूलिए। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है परेश और टेक्निकल परेश चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप नए आए हो मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ में जो बेल आइकन का बटन है उसको दबाना मत भूलिए, जिससे कि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सीरीज टेस्टिंग बोर्ड देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा फैन है, पंखा है और ये टेस्टिंग प्रॉप है। अगर आप मेरी तरह इसे टेस्टिंग प्रॉप बनाना चाहते हो तो मेरा पिछला वीडियो देख सकते हो, जिसमें मैंने बताया आपको कैसे आप टेस्टिंग प्रॉप बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, अभी हम चेक करेंगे जो ये फैन है, ठीक है, उसके अंदर ये फैन में ओपन हो गया या शॉर्ट या अर्थ हो गया, ये तीनों फॉल्ट हम चेक करेंगे ये टेस्टिंग बोर्ड की हेल्प से, ठीक है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। पहले हम अर्थ फॉल्ट चेक करेंगे, अगर ये बॉडी अर्थ तो नहीं होगी हमारी फैन की, ठीक। तो फ्रेंड्स, पहले हम अर्थ फॉल्ट चेक करेंगे। अगर ये पंखे की वाइंडिंग किसी पंखे की बॉडी से साथ अर्थ होती है तो हमें यहाँ पे अर्थ फॉल्ट बताएगा, ठीक है, टेस्टिंग बोर्ड में। तो हम चेक करते हैं। पहले मैं बता देता हूँ। देखो, ये यहाँ पे आपको जो स्क्रू है, ठीक है, इसको थोड़ा घिसना पड़ेगा तो ही ठीक तरह से बताएंगे। यहाँ पे आप चेक करोगे तो कुछ नहीं बताया। देखो, यहाँ पे कुछ कंटिन्यूटी बता नहीं है, और यहाँ पे मैं रखूंगा इसे थोड़ा घिस के और यहाँ पे रखूंगा, ठीक है, ये कंटिन्यूटी बता रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इसी तरह में ये 3 कॉइल, यहाँ पे आप 3 वायर देख सकते हो। कई पंखे में 4 भी होते हैं, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया मेरे सीलिंग फैन का। अगर 4 कनेक्शन है तो उसको कनेक्शन कैसे किया जाता है, तो उसके लिए आप मेरा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे पहले आप यहाँ पे रखिए, ठीक है, बॉडी पे, और एक एक वाइंडिंग को चेक करते हैं, ठीक है। ये नहीं आ रहा, यानी अर्थ नहीं है, यहाँ पे भी नहीं आ रहा और यहाँ पे भी नहीं आ रहा, ठीक है। यहाँ पे करूँगा आएगा, क्योंकि ये पूरी बॉडी अर्थ है इसके साथ, और यहाँ पे जो वाइंडिंग है वहाँ पे नहीं आएगा, और यहाँ पे भी नहीं आ रहा और यहाँ पे भी नहीं आ रहा, ठीक है। यानी ये पंखा मेरा अर्थ नहीं है, एक फोल्ड अभी नहीं है, ठीक है। अभी हम ओपन करके चेक करते हैं ओपन फोल्ड तो नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए फिर आपको ये 3 वाइंडिंग है, सबको स्टेप बाय स्टेप चेक करना पड़ता है। यहाँ पे पहले हम चेक कर देते हैं, ठीक है। कुछ नहीं बता रहा फ्रेंड्स, यानी ये शायद ओपन होना चाहिए। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे बता रहा, ठीक है, यानी बल्ब थोड़ा ग्लो हो रहा है, यानी वाइंडिंग रेजिस्टेंस है इसके अंदर, यानी एक वाइंडिंग हमारी ओके है और ये वाली वाइंडिंग हमारी ओपन हो गई है, ठीक है। देख सकते हो कुछ बल्ब हमारा ग्लो नहीं हो रहा टेस्टिंग बोर्ड में, यानी ये वाइंडिंग हमारी ओपन है। उसी तरह आप शॉर्ट भी चेक कर सकते हैं। शॉर्ट में क्या होगा फ्रेंड, बल्ब हमारा फुल ग्लो होगा, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे लगाते हैं तो बल्ब हमारा फुल ग्लो होता है। यहाँ पे तो थोड़ा लाइट हो रहा है, ठीक है, डिम हो रहा है, यानी ये वाइंडिंग हमारी ओके इसके लिए। और यहाँ पे तो हो ही नहीं रहा, यानी हमारी वाइंडिंग ओपन हो गई है। अगर शॉर्ट होगा तो हमारा बल्ब फुल ग्लो होगा इस तरह से, ठीक है। ये देख सकते हो, ये सब फुल ग्लो होगा यही वाइंडिंग में। तो फ्रेंड्स, एक सिंपल चीज़ है, 3 फोल्ड ओपन शॉर्ट अर्थ कैसे चेक करते हैं सीलिंग फैन में, ये मैंने आपको बताया। अगर आपको ज़्यादा डिटेल में जानना है सीलिंग फैन के बारे में तो आप मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। इसमें मैंने डिटेल में बताया सीलिंग फैन के बारे में, कैसे हम मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हो और टेस्टिंग प्रॉप से भी चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।